कि हम लोग बकरे बेच रहे कहीं कहीं। मैं चाहता हूँ आप लोग बकरे खरीदे, तो मैं आपको नंबर दे रहा हूँ। आपको ऊपर 2 नंबर दिखाएंगे, एक मेरे भाई का नंबर, एक मेरा नंबर खुद का। और अब हम लोग बकरे बेच रहे, अगर आपको चाहिए तो मेरे भाई के फ़ोन में लगाना, नहीं तो मेरे फ़ोन में लगाना। अब ये देखिए बकरे बहुत अच्छे हैं माशाल्लाह, बहुत अच्छे हैं कि अभी कश्मीरी बेचेंगे। बाय।